तो हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। सो गाइस, अभी सुबह के बजे है 8। सो अभी हम आए हाईवे पे, सो आपको कुछ दिखाने। सो गाइस, फाइनली लग गया हमारे यहाँ 5 में एग्जॉस्ट। सो एसी का भाई ये रहा फुल सिस्टम है, बिल्कुल फुल सिस्टम एग्जॉस्ट लगवाया है एसी वाला। ये रहा देखो भाई, भी गर्म है, घर से लेके आया अभी भी हाईवे पे। देख लो ये रहा हाईवे, मैन हाईवे, और देखो अभी गर्म हो गया। फुल सिस्टम बिल्कुल। और बबल वाइजर भी लगा रखा है। एक और चीज़ ये रही, ये लगा तक अब आ रही खतरनाक लुक। और आवाज़ इसकी इतनी भयंकर भाई, आवाज़ सुनाओ एक बार, साउंड टेस्ट करवाओ भाई का। कर दो ये देखो, ये नॉर्मल है, ये नॉर्मल आवाज है ये इसकी। अभी रैप करता हूं मैं, अभी रैप करते देखा। पटाखे मार रही है, पटाखे। दोबारा देखो, वो हारे हो गया भाई। पता नहीं बाइक के अंदर कहाँ था। अभी एग्जॉस्ट के बाद तो लगे बाइक रैप की ना मैंने, तब निकल के भागा है वो। ताली यार, अबे पापा का आवाज सुन गई ना। हमारा गाँव पास में ये हो रहा है हमारा गाँव। है ना, तुम्हारे गाँव तक बता रही है। पता नहीं गुस्सा है मुझे, एग्जॉस्ट लगवा के लेके गए ना तो ये अच्छा गाने लगता है। उनके गाँव में बाइक की आवाज ज्यादा गूंज रही है इसकी, तो इसलिए पापा गुस्सा कर रहे हैं। बस देख के क्योंकि ज्यादा आवाज है इसकी, एसी वाला है। पापा को आवाज मतलब एग्जॉस्ट वगैरह कुछ पसंद नहीं है बाइक में। पापा को बाइक बिल्कुल सिंपल पसंद है, तो ये भी मैंने थोड़ी मॉडिफिकेशन कर रखी थी। पापा उसी से गुस्सा थे। हाँ, तभी ये प्रॉब्लम थी, लगवाया तब भी प्रॉब्लम थी। ये वाला लाइट वाइल तब भी प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम हो गई। गांव में जा रही बाइक, ऐसे रिएक्शन मिल रहे हैं। एग्जॉस्ट लग गया, तेल टाइडी होगी, मॉडिफिकेशन थोड़ी होगी। साउंड चेक करना, ठीक है? साउंड चेक करो गाइस, अभी साउंड चेक करो। खतरनाक। चल भाई, भाई साहब क्या साउंड है यार, पटाखे मार रही है। क्या बात है, भाई साहब ये आवाज ना 1-2 किलोमीटर तक गूंजेगी, पूरी फुल 1-2 किलोमीटर तक पूरी फुल आवाज गूंजेगी। ये अभी भी अब वापिस आएंगे भाई। मजा आ गया यार एग्जॉस्ट देख के, तो एक बात है। सो आ रहे हैं गाइस, अभी चेक। भाई अभी चेक करो गाइस साउंड, क्या बात है यार। भाई अब चीज लग लेगी। एक नंबर साउंड आ रहा है, 1 किलोमीटर तक आएगी इसकी साउंड। अरे बहुत दूर तक आएगी। कैसी लग रही है अभी लुक देखो बाइक की, एक नंबर। ये इसका एग्जॉस्ट का कलर भी हमारी बाइक से मैच होता है। देखो ये ब्लू में मैच हो रहा है और हमारी बाइक का सिल्वर कलर है ना, तो सिल्वर पे ही मैच हो रहा है, मतलब कि ऐसा लग ही नहीं रहा मतलब कि हमने अलग लगा रखा है। हाँ, ऐसा लग रहा है कि बाइक के साथ आया ये एग्जॉस्ट। मैच हो रहा है बाइक से। देखो है ना, नीला और सिल्वर वाला कलर भी बाइक में है और एग्जॉस्ट में भी है। खतरनाक बबल वाइजर। और देखो आगे से बबल वाइजर और खतरनाक लग रहा है भाई।
क्या ही चीज़ बन गई यार भाई हमारी। चीटी लगा एकदम, चीटी कितनी खतरनाक। क्या ही बात है भाई इसकी। तो अभी ये जा रहा गाइस बाइक का ट्राई लेने, तो अभी मैं ब्लॉग बना रहा हूँ। मैं भी सुन के देख लेता हूँ लगी साउंड कैसी क्या आ रही बाइक की। वीडियो में तो इतना पता नहीं चलता, जो रियल साउंड आती है तो बाइक में अभी लेके जाएगा ना, अभी देखते हैं। मैं तो बाइक पे हूँ, मैं देखता हूँ ना कि मतलब दूर से कैसी आवाज़ आ रही है बाइक की। जहाँ भी आराम था उल्टा तेरा आराम था ये, ठीक है। भाई साहब बाइक की साउंड भाई साहब, साउंड कितनी मस्त आ रही है। अरे बस कितनी दूर लेके जाएगा वो। गाइस ये हमारा गांव मतलब पास में, हमारा गांव में हाईवे के पास पूरा गांव में आवाज सुनते हैं हमारी बाइक की। वो आ गया। रोक दे भाई साहब, बहुत तगड़ी आवाज आ रहा है। खतरनाक साउंड है। वो ऐसी लग रही है कोई सुपर बाइक है। बिल्कुल ऐसी लग रही है, बिल्कुल टेनर। लुक चेक करो भाई साहब यार, ये बाइक है ना इतनी मस्त लगती है। इसमें मॉडिफिकेशन के नाम पे मतलब इसमें इतनी मॉडिफिकेशन हो सकती है, पता नहीं क्या क्या मॉडिफिकेशन हो सकता है। बहुत तगड़ी बाइक है। सबसे बड़ी मॉडिफिकेशन है ये सबसे भयंकर, सबसे बड़ी। तो अभी चलते हैं भाई घर पे। मतलब कि जहाँ से एग्जॉस्ट लगवाया था ना मैंने बाइक में, मैं ऑफिस में गया था तो वहाँ से मुझे एक दुकान दिखी रास्ते में एग्जॉस्ट वाली, तो वहाँ से लगवाया। तो एग्जॉस्ट तो हमारी बाइक का नॉर्मल था ना सिलेंडर, वो दुकान पे तो लेके आना एक बार, दिल्ली रोड नीचे लगवाया था मैंने एग्जॉस्ट ये। तो अभी चलते हैं घर पे, भी चलते हैं। वीडियो हो गई हमारी शूट, अभी बस ब्लॉग को एंड करते हैं।